हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बिना बैटरी से हम मीटर और हॉर्न कैसे बजाएंगे। तो देखो दोस्तों, हमारे गाड़ी में बैटरी नहीं है तो भी हम हॉर्न बजा के आपको दिखाएंगे। तो जैसे आपको दिख रहा है दोस्तों, हमारे गाड़ी में बैटरी नहीं है, फिर भी हम हॉर्न बजा के दिखाएंगे आपको। तो सबसे पहले अपने को इलेक्ट्रॉनिक्स के दुकान में जाके ये 4700 पावर का कंडेंसर लेना है। बाद में इसको जैसे हम बैटरी लगाते हैं वैसे ही लगाना है। तो दोस्तों देखिए, तो सबसे पहले हम अपने को गाड़ी चालू करके दिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारी स्विच ऑन है, फिर भी हमारा मीटर नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों हम कैपेसिटर लगा के देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा गाड़ी चालू करके भी हमारा मीटर चालू नहीं हो रहा है। तो दोस्तों हम आपको बताएंगे कि कैसे जैसे कि आप देख रहे हैं, हमने कैपेसिटर लगा लिया है। तो वैसे ही करके आपको ये कैपेसिटर लगाना है। बाद में दोस्तों इसे टेप लगा के, तो जैसे कि आप देख रहे हैं हमने ये लगा लिया है, तो हम इसको पैक करेंगे। तो हम ये स्क्रू लगा लेते हैं दोस्तों। तो हमारा ये कैपेसिटर लग गया है। हम आपको गाड़ी चालू करके दिखाएंगे। तो दोस्तों देखिए, हमारा मीटर भी चालू हो गया है। तो दोस्तों हम आपको दिखाएंगे कि कैसे गाड़ी का मीटर चालू हो गया है हमारा। तो देखिए दोस्तों, हमारा मीटर चालू हो गया है। अब हम आपको हॉर्न भी बजा के दिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा हॉर्न भी काम करने लगा है और मीटर भी। तो दोस्तों हमारा हेडलाइट भी नहीं चल रहा था, वो भी अपने को अच्छा दिखा रहा है अभी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करें और बाजू में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें।